क्यों 2 घंटे कम से कम। और नहीं तो अपनी बोर्ड लगा नहीं पढ़वा दूँगा तो 2-3 जुगाड़ कैसे बता पढ़वाने का। आराम से मोनिका तुम चलाओ, हम बैठ के आराम क्या करूँ वीडियो बन रही है। मुझे उस गोले का चक्कर लगवा के ला पहले देख रहे। मैं देखो वहाँ नहीं जाती है। क्यों? वहाँ जाएगी बहुत फट जाएगी। वहाँ पर क्या कुल ऊँचा है? हाँ क्या है वहाँ पर? वहाँ पर ये है और आगे का पाइप निकले वो जो है वो तो फट जाती है। आराम से, थोड़ा जल्दी का पूरे पैसे दिए 60 रुपये भाई। हाँ पर हम तो करे के लिए आगे पैसे दिए। अरे हमारा जूता भीग गया, तुमको अपना पड़ी है यार। अरे यहाँ आपका जूता भीग के यहाँ यहाँ हमें साइकिल डूब गई पानी के अंदर, आप बताएगा भाई। अरे बढ़िया से आराम से धीरे से। कितनी मस्ती आ रही है। चला रहे हैं। लोगों का कारनामा ये चला उल्टी से रही क्या? खिलानी है? चला। अरे ऐसे से लगा था चलाना, ऐसे ही। हाँ लो। ये तो बना रही थी, मैं ही बना रही थी। फोटो ले लो। अपना फोन रोक के आराम से फोड़ के बढ़िया करके जरा। ये तो अपना ही भाई है, सब कोई जल्दी